जो है अमित जी को, क्या ये सही है? अमित हमारे छोटे भाई हैं, वो समर्थन है। अरे छोटे भाई हैं, इसके बाद भी आप सवाल कर रहे हैं कि बड़ा, इसका मतलब है। रामपुर ब्लॉक की सियासत में आया बड़ा मोड़। स्वतंत्रता दिवस पर पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने किया बड़ा ऐलान। अमित सिंह टाटा को बताया छोटा भाई। चुनावी मैदान में मची हलचल। जौनपुर जिले के रामपुर ब्लॉक की राजनीति में आज हम आपको दिखा रहे हैं वो तस्वीर जिसने आने वाले चुनाव से पहले ही माहौल को पूरी तरह गरमा दिया है। स्वतंत्रता दिवस के दिन पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने रामपुर के धनहुआ बाजार में एक जनसभा को संबोधित करते हुए ब्लॉक प्रमुख पद के भावी प्रत्याशी अमित सिंह टाटा के समर्थन में बड़ा बयान दे दिया। धनंजय सिंह ने खुले मन से कहा कि अमित सिंह टाटा हमारा छोटा भाई है, आप सब इनका पूरा सहयोग करें। और इसके बाद वहां मौजूद भीड़ ने अमित धनंजय जिंदाबाद के नारे से पूरे इलाकों को गुजा दिया। आपको बता दें कि अमित सिंह टाटा सीठूपुर गांव के रहने वाले हैं और वाराणसी में अधिवक्ता रह चुके हैं। अब वह राजनीति में कदम रख चुके हैं और रामपुर ब्लॉक प्रमुख पद के प्रबल दावेदार के रूप में सामने आए हैं। पिछले कुछ महीनों से वो लगातार क्षेत्र में सक्रिय हैं, प्रधानों और बीडीसी सदस्यों से मिल रहे हैं, लेकिन युवाओं का उत्साह अब जाकर दिखा और वो भी जब उन्हें पूर्व सांसद का सीधा आशीर्वाद मिल गया। इस जनसभा में धनंजय सिंह ने यह भी कहा कि पेड़ चाहे जितना भी बड़ा हो जाए, लेकिन जब उस पर फल आता है तो वह झुक जाता है, जो झुकता नहीं वह टूट जाता है। सभा के बाद धनंजय सिंह ने अपने लाव लश्कर के साथ सेहरा गांव पहुंचे, जहां वरिष्ठ भाजपा नेता दिनेश सिंह से मुलाकात की। दिनेश सिंह वही हैं जिनकी भूमिका पहले भी ब्लॉक प्रमुख बनाने में अहम मानी जाती रही है। तो अब सवाल यह है, क्या अमित सिंह टाटा को मिल रहा यह राजनीतिक समर्थन उन्हें ब्लॉक प्रमुख पद तक पहुंचा पाएगा? स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर समस्त जनपद वासियों को, देशवासियों को, रामपुर ब्लॉक के सभी क्षेत्रवासियों को ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई देता हूं। स्वतंत्रता दिवस से मिलने जुलने का अवसर, उत्सव है, लोग मिल रहे हैं, जुल रहे हैं। अभी तिरंगा यात्रा बहुत शानदार बरसठी में हुई, फिर एक कार्यक्रम चेन्नई में था, कल एक कार्यक्रम था मुंगराबाद शाहपुर में तिरंगा यात्रा। पूरे देश में तिरंगा यात्रा मनाई जा रही है। चर्चा इस रामपुर में क्षेत्र में और चल रही है कि अमित जी हैं और ब्लॉक प्रमुख के चुनाव लड़ने चाह रहे हैं। क्या आप लोकतंत्र में चुनाव लड़ना कहीं रोक है? नहीं, ये कहा जा रहा है कि आपका समर्थन जो है अमित जी को, क्या यह सही है? अमित हमारे छोटे भाई हैं, तो समर्थन है। अरे छोटे भाई हैं, इसके बाद भी आप सवाल कर रहे हैं कि बड़ा, इसका मतलब फिर लोकतंत्र में सभी को अधिकार है कि समाज सेवा में जो लोग रहें, सामाजिक क्षेत्रों में अपना सरोकार रखें, लोगों से मिलना जुलना जिसका लगा अपना काम करें। और यहाँ के रामपुर क्षेत्र के नगरवासियों को क्या संदेश देना चाहते हैं? राष्ट्र निर्माण में योगदान करें सब लोग, समाज के उत्थान के लिए कुछ न कुछ करें। रामपुर मैं यही कहूँगा, आपसी सौहार्द कायम रहे, एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव रहे, एक दूसरे पर मदद का भाव रहे, लोगों के अंदर सहयोग का भाव रहे। पूरा देश और लोगों ने अभी
के साथ सांसद जी के साथ इस तिरंगा यात्रा में थे बहुत शानदार थे और बहुत अनुशासित तरीके से व्यवस्था से किलोमीटर तक हजारों की संख्या में लोग वाहनों से तिरंगा यात्रा और जगह जगह पर लोग बच्चे छोटे छोटे गांव के बुजुर्ग महिलाएं सड़कों पर खड़ी होकर तो सावधान करते हुए विशिष्ट नगर की राष्ट्रीयता का भाव है लोगों के अंदर तो उसको और गुंजाइश करने की आवश्यकता है। आज के इस अवसर पर मेरे पक्ष में बड़े भाई धनंजय सिंह जी, मेरे साथ दिनेश सिंह जी और अनिल सिंह टाटा जी, जिनका सामाजिक सरोकार रखा है रामपुर ब्लॉक में, वो उसके दुख सुख में निरंतर पहुंचते हैं, खड़े रहते हैं और आपके बीच के हैं, आपके भाई हैं, तो उनका भी आप सभी स्वागत करें। और आज के अवसर पर जन्माष्टमी है, उसकी भी ढेर सारी शुभकामना। और मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग इसी तरह राष्ट्र प्रथम के भाव से अपना दैनिक कार्य करते हुए, लेकिन राष्ट्रीयता को प्रथम, राष्ट्र प्रथम, उसका जब नाम आए तो कोई राजनीति नहीं, कोई जाति नहीं, कोई धर्म नहीं, देश पहले, इस भाव से जब हम काम करेंगे तो निश्चित रूप से हमारा राष्ट्र प्रकट होगा, राष्ट्र मजबूत होगा। इन बातों के साथ आपका परिवार के जन्म के लोग हैं, कोई भाषण का विषय नहीं है, हम लोग बैठ के बात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद देता हूँ। बहुत देर से माइक पकड़ के बाद इतनी गर्मी में बड़ी शालीनता के साथ विनोद जी बताने के हम लोग यहाँ पर उपस्थित हैं और अभी दूसरी जी का आपने उद्बोधन सुना। अभी हम लोग आज सदन का दिवस सुबह से ही विभिन्न कार्यक्रमों में जिले भर में घूम रहे थे। अभी एक तिरंगा यात्रा भी यहाँ हुई, बहुत शानदार यात्रा हुई बरकती ब्लॉक में। और यहाँ पर उसी विभाग के कार्यक्रम हम लोगों को 2 बजे पहुंचना था, विलंब हो गया इसकी वजह से। अब स्वतंत्रता दिवस के जो कार्यक्रम यहाँ तो मिलने जुलने का कार्यक्रम था, उसमें थोड़ा विलंब होगा, हमने कहा करके आप लोगों से क्षमा मांग लेंगे, लेकिन वहाँ पे स्वतंत्रता दिवस के हजारों लोग इकट्ठा थे, वहाँ उन लोगों को छोड़ के आना। और यहाँ पे भी कुछ लोग इससे गए ही होंगे, ऐसा नहीं रहेंगे, बच्चे गए के समान हजारों मोटरसाइकिल जिले थे। हम सब लोग वहाँ पे काफी देर समूह दिए और जोधपुर वाले हैं लगे हुए हैं उनके के साथ। अमित यहाँ टाटा के नाम से प्रसिद्ध हैं। अमित आपके श्री रामपुर ब्लॉक के रहने वाले हैं, यहाँ की राजनीति में सबकी भूमिका अदा कर रहे हैं। हमारे इनको शुभकामनाएं और आप अपने विश्वास सुधार दीजिए, बाकी समाज की सेवा में लगे रहें, रामपुर के ब्लॉक समूह की सेवा करें। अगले दिन में व्यवसाय हैं लोगों को भी यहाँ बैठना मिलना जुलना सबसे रहता है, क्योंकि सार्वजनिक जीवन में होते लोगों का आदर करते, अपने सेवाओं का आदर करते, छोटे छोटे देखते हैं करते हैं और अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते। जब आप जब किसी पद से होते तो आपको और विनम्र हो जाना चाहिए और सारी जाना, जितना कहते हैं ना फलदार उसको खुल जाना चाहिए। जैसे जैसे आपकी ताकत बढ़े आपको और विनम्र होना चाहिए। सभी समाज में आपकी प्रवृत्ति जरूर मैं लोगों को समझाता हूँ, लेकिन वर्तमान समय में लोग पद पाने के बाद अहंकार में आ जाते हैं। समाज ही हमें सब कुछ दिया है, लौटाएगी तब समाज को ही ना, समाज भी आपको किसी साल में क्षेत्र में आगे बढ़ा के करता है, उसको हमको समाज से वापस करता है। चलिए आज स्वतंत्रता दिवस है, इस अवसर के हम लोग संकल्प में राज के निर्माण में अपनी भूमिका अदा करें। इसका भी सामर्थ्य न सोचिए कि हम एकता में कुछ ज्यादा है, बहुत कम लोग आदमी अपने जीवन में काफी प्रेरणा लगाकर राष्ट्र निर्माण में काफी प्रकृत में योगदान कर रहे हैं। करिए, कुछ न कुछ करिए, किसी भी स्थिति में आपको करना है। शरीर में खून है तो जो खून की आवश्यकता है खून भी दीजिए, लेकिन दीजिए समाज के लिए, अपना जीवन में अपने लिए तो सुख से रहिए, साथ साथ कुछ समय समाज और राष्ट्र को हम लोग दें। हम एक दोनों समाज बनता है, पहले गाँव समझना कितने अच्छे नहीं बताया जाए, एक दूसरे के सहयोग होता है, जब भेदभाव को पता न रहे गाँव में क्या क्या बता बताओ,
बल्कि एक दूसरे के यहाँ से खटिया मुखिया बिस्तर शादी में तो मांग के आवत रहा कि ब्याह शादी होता है गलत करते गाँव में लड़का जो आटा सफर करने का हलवाई थोड़ा हो रहा है क्यों गाँव में सफर करा था तो बढ़िया चावल उतारने वाला दाल बनाने वाला खेती चलता था कितना सामाजिक साथ खेती हो गई। गाँव में सब एक्सपर्ट हैं हर गाँव में कोई है तो बुलाए जाते थे 2-4 के लिए अब बच्चे खड़े होकर सब लोग तरफते थे अगर भूया पे खा गया पीढ़ा पे भी खा गया गोरा भी साइड खा गया अब तो टेबल में खड़ा हुई साथ बताओ साठ मनोज जा काट कर आदमी जबरदस्ती किया अगला दिन कोई और था अब तो कोई पूछता ना भैया लेना जहाँ आठ मनोज सामने कार्यक्रम लेकिन हम लोगों को अपनी जो सभ्यता संस्कृति भारत की महत्व नहीं पा समझ रहे हैं तो परस्पर गांव में मेल भाव भाईचारा बना रहे निश्चित रूप से हाथ में चुनाव करना लेकिन यही समाज अपना छोड़ के अच्छा सब लोग मिलिए सब लोग काम करिए सारे लोग है कि नहीं परस्पर सहयोग किया जाए आपको जितना दिवस से यही हमारा भारत माँ के दृष्टि दो से देखे एक ही माँ के संतान नहीं कर लो तो भाई नहीं बन कर लो आपस में भाईचारा बना के अच्छे अच्छा समाज अच्छा राष्ट्र बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद भारत माता की